Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Isra Bint Kaisar. I live at Sohra, Srinagar. I'm 15 and I'm studying in 9th grade in Green Valley Educational Institute. So I've been practicing karate since I was just 6 years old, which means I was just a kid. And I've given 9 years to my karate, to my practice. So as far as my practice is concerned, I'm continuing my practice, but there aren't any matches for right now because due to the outbreak actually. So I believe I'm practicing more at home in these days because we have a lot of time and not much to do. So yeah, I'm giving a lot of time which I didn't usually use to give to my practice. Well, lockdown since August has been really and really painful for everyone in Kashmir. Now, the outbreak of this virus also makes us suffer more. So, I believe actually that a trainer can train and teach you better than anyone else can. Yeah, I'm practicing with my brother and my father is also keeping up with the same. My dad is actually helping to train me actually right now. So it has already affected every sport and game in the world. Our valley and the whole world is actually fighting for the survival, and I have a belief that inshallah we will survive. Sports sector is definitely going to get a big hit, and along with other sectors, even Olympics has been rescheduled. So well, I believe everyone is suffering right now and everyone will come out and help each other once this pandemic is over. So honestly, as much as I want to help my society right now, that is the best way to help the society, is to stay at home and spreading awareness about this pandemic. My only message to people, that includes sports person as well, is to stay strong and stay at home for their safety. And if for any reason they have to come out of their homes, please wear some protective clothes and clean yourself when you come back. Assalamu alaikum, my name is Rabindra Sarya and I am 15 years old and I am in Sohra Iron Fist mein practice karti hu. Mere coach ka naam Peer Zada Mohammad Iqbal Shah hai. Wo hame bahut hi motivate karte hain. Jaisa ki hame pata hai 21 days ke liye lockdown rakha gaya hai, to uski wajah se bahut sari problems ho rahi hai. Like hamari academy bhi band ho chuki hai and hum apne aap ko like practice mein utna dhyan nahi de pa rahe hain. To iski wajah se jo ye novel coronavirus phail gaya hai, hum isko break kar sakte hain, bas hame thoda precautions lene chahiye. Ye jo novel coronavirus hai, iski wajah se log ghar se bahar nahi nikal pa rahe hain and bahut sari problems aa rahi hai. Ye bahut bura impact daal raha hai har kisi cheez pe, even to day to day life pe bhi, sirf sports ya maths pe nahi. Log gharon se bahar nahi nikal rahe. Agar log gharon se bahar nahi nikal pa rahe, at least apne ground mein jogging kar sakte hain, physically khud ko fit rakh sakte hain. Academies nahi ja pa rahe to kya hua, khud ko ghar mein apne aap se kuch practice kar sakte hain, kuch moves kar sakte hain, ya YouTube pe dekh sakte hain bahut sari exercises and wo kar sakte hain jisse ki wo physically fit reh payenge ghar mein. इसके लिए मैं ये बोलना चाहूंगी कि मैं पहले इसमें कुछ इंटरेस्टेड नहीं थी, तो मेरी बहन पहले प्रैक्टिस करती थी, लाइक ऐसे इसमें इंटरेस्ट था उसको थोड़ा, तो मुझे भी थोड़ा इंटरेस्ट आ गया आई थिंक इन 2014. तो 2014 से मुझे थोड़ा इंटरेस्ट आने लगा एंड 2014 में मुझे पूरा इंटरेस्ट आ गया. तो 2016 में मैंने फिर से लाइक एक एकेडमी ज्वाइन की आयरन फिल, जिसमें मुझे अपने पेरेंट्स एंड मेरे कोच इकबाल साहब ने भी बहुत मोटिवेट किया. एंड वहाँ स्टिल फ्रॉम 2016 टू 2020 सिंस ओगेस्ट जो ये लॉकडाउन्स रहे, ये इसने बहुत सारा इतना बहुत बुरा असर डाला. लाइक हम एकेडमी नहीं जा पा रहे थे, हमारे पास कोई सॉर्ट ऑफ इंटरनेट कनेक्शन नहीं था जिससे हम अपने कोच के साथ कम्युनिकेट कर सके, और हम यूट्यूब पे भी लाइक एक्सरसाइजेस वगैरह नहीं देख पा रहे थे, तो उसकी वजह से हमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ गई. स्टिल लाइक हमने घर में थोड़ी बहुत प्रैक्टिस की खुद से, बट प्रॉब्लम्स बहुत है. हाँ, मैं अलग से प्रैक्टिस करती हूँ एंड मैं अपने दिन वैसे ही जैसे आम लोग गुजारते हैं, बस फर्क इतना है मैं एक दो घंटे खुद को देती हूँ, अपनी एक्सरसाइज करती हूँ, कुछ एक्सरसाइजेस करती हूँ, यूट्यूब से देखती हूँ एंड खुद को फिजिकली फिट रखने की कोशिश करती हूँ.
जैसा कि हमें पता है 55 कंट्रीज अंडर लॉकडाउन है अभी, उनमें से हाफ पॉपुलेशन इंटरेस्टेड है स्पोर्ट्स में. हम तभी अब वापस स्पोर्ट्स में अपना लाइक वापस ज्वाइन कर सकते हैं जब हम घर पे बैठेंगे एंड सेफ रहेंगे. हाँ, बहुत सारे क्राइसिस होंगे स्पोर्ट्स सेक्टर में. अब आप बोलेंगे कैसे, लाइक अभी जो ये कोरोना वायरस आउटब्रेक है तो उसकी वजह से लोग स्पोर्ट्स में नहीं आ रहे हैं, लोग घर में हैं, तो इसके बाद भी लोगों का इंटरेस्ट नहीं रहेगा स्पोर्ट्स में. स्पोर्ट्स में रहेगा इंटरेस्ट, लाइक वो डरेंगे. एंड अभी फिलहाल स्पोर्ट्स इवेंट्स नहीं हो रहे हैं तो उसकी वजह से जो स्पोर्ट्स सेक्टर है वो ग्रो नहीं करेगा. तो इसका आंसर ये है कि जब ये सारा खत्म हो जाएगा हम वापस अपनी एकेडमी ज्वाइन करेंगे, वापस अपने कोच के साथ प्रैक्टिस करेंगे, फिर से स्पोर्ट्स इवेंट्स ऑर्गेनाइज होंगे, फिर से स्पोर्ट्स एक्टिविटीज करेंगे. एंड मैं लोगों को मोटिवेट करूंगी कि स्पोर्ट्स में फिर से ज्वाइन करिए. तो मैं ऐसे कर रही हूँ हेल्प, लाइक मैं लोगों को बता रही हूँ कि इसके सिम्टम्स क्या है एंड इसको प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है. इस वायरस को, ये बहुत ही डेडली वायरस है तो इससे हमें लड़ना नहीं है. वी प्रिकॉशंस आर बेटर देन लाइक वी आर सेइंग प्रिकॉशंस आर बेटर देन मेडिसिन एंड ऑल दैट. तो हम प्रिकॉशन ले सकते हैं. तो मैं उनको मोटिवेट करती हूँ कि कैसे अपने हाथ धोने हैं, कौन सी चीज़ें एंड ग्लव्स मास्क वगैरह यूज़ कीजिए. तो एज ए स्पोर्ट्समैन मैं ये सब करती हूँ. मेरी मैसेज उन लोगों के लिए ये है कि आप घर बैठ के अपनी एक दो घंटे आप खुद को दे सकते हैं फिजिकल एक्टिविटीज को, और यूट्यूब पे लाइक देख सकते हैं एक्सरसाइजेस वगैरह. और ये है कि आप स्टे होम, स्टे सेफ रहे. और मेरी मैसेज ये है उनके लिए कि हम एक अच्छा हाइजीन, गुड हाइजीन ले सकते हैं ताकि हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रांग हो जाए एंड उसकी वजह से हम इस डेडली कोरोना वायरस से लड़ सके. थैंक यू. My name is Adiba Gulzar. I'm 12 years old. I'm studying in 6th standard. And besides study, I'm interested in sports as well. The name of my academy is Iron Fist Winter, run by our esteemed sensei, Dr. Peerzada Muhammad Adil Iqbal Shah. As we heard of Corona, hame instructions mili thi ki academy filhal band rahegi till further notification. To fir second message aayi ki academy aur band rahegi 15 days ke liye. To hamari practice disturb hui. So it influenced our practice very much as हम एकेडमी में 4 घंटे प्रैक्टिस करते थे. अब इस आउटब्रेक की वजह से हम घर में एटलीस्ट 1 या 2 आवर प्रैक्टिस करते हैं. और एकेडमी में बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल होती है जो हमारे घर में अवेलेबल नहीं होती है. और जो हमारे टीचर, हमारे सेंसा है, वो हमें आगे इंस्ट्रक्शन देते थे जिन पर हम फॉलो करते थे. और इस आउटब्रेक की वजह से हमें इंस्ट्रक्शन नहीं मिलती, हमें प्रॉपर कमांड नहीं मिल पाती है. आई हैव बीन प्रैक्टिसिंग सिंस 2017 और मैं अपने जूनियर्स को भी सिखाती हूँ. हम एकेडमी में 3 to 4 hours प्रैक्टिस करते थे, बट बिकॉज ऑफ दिस लॉकडाउन वी आर लॉक्ड इनसाइड. मैं अब घर में 1 or 2 hours प्रैक्टिस करती हूँ. इतनी हार्ड प्रैक्टिस मुझसे नहीं हो पाती है जितनी हम एकेडमी में करते थे. एंड येस, आई एम प्रैक्टिसिंग इन आइसोलेशन. आई डू एक्सरसाइज डेली एंड प्रैक्टिस फॉर 2 hours. मोस्टली इन दीज डेज आई डू प्रे, एक्सरसाइज, ईट, रीड एंड रिपीट द प्रोसेस. Indeed, this outbreak will affect the games and in the valley and the whole world. Especially, we younger generation are not able to move around. We can't attend any event related to games. That was the one area जहाँ से हम techniques को properly और practically सीख सकते थे. But घर में भी रहना जरूरी है. अगर हम घर में नहीं रहे, there may be a chance कि हम बीमार हो सकते हैं. और अगर हम बीमार हो गए तो स्पोर्ट्स को इफेक्ट होगा. वंस द पेंडेमिक इज ओवर, वी हैव टू गेन स्पीड एज मच एज पॉसिबल. एज दिस पेंडेमिक लेड टू लॉट ऑफ लॉसेस, वी हैव टू मेक श्योर दैट वी विल स्ट्रेंथ आवरसेल्व्स अगेन. डू मोर हार्ड प्रैक्टिसेस, प्रैक्टिस फॉर 3 hours इंस्टेड ऑफ 2 hours. वी विल गिव आवर 100%. एंड येस, सोसाइटी प्लेज अ मेजर रोल. येस, आई एम हेल्पिंग द सोसाइटी ड्यूरिंग दिस आउटब्रेक बाय रिमेनिंग इनसाइड. जितना हम घर में रहेंगे उतने हम लाइव्स को सेव कर सकते हैं. एंड यस, कल से मैं वर्कआउट वीडियोस अपलोड करूंगी इंशाल्लाह, जिससे क्वारंटाइन हेल्दी प्रूव होगा. एंड द मैसेज जो मैं देना चाहूंगी टू ऑल पीपल एंड स्पोर्ट्स पर्संस वो ये है, डू एक्सरसाइज रेगुलरली, ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, बी फिट मेंटली, फिजिकली एंड सोशली, टेक अ गुड स्लीप एज इट डिक्रीज द स्ट्रेस लेवल. विशिंग यू अ हेल्दी क्वारंटाइन. Stay quarantined, stay safe.